ओडिशा के बालासोर में हुए भीषण ट्रेन हादसे ने सबको अंदर से झकझोर कर रख दिया है। ये दर्दनाक हादसा ऐसा है कि लंबे समय तक दुख की चित्कार सुनाई पड़ेगी। पत्थर दिल भी जख्मी हो जाए, इस हादसे की तस्वीरें देखकर मजबूत दिल वाले भी सिहर उठेंगे। एक बाप की चित्कार सुनकर कोई भी इंसान टूट जाएगा। वो अपने कलेजे के टुकड़ों को लाशों के बीच खोज रहा है। मिला बेटा आपको? मिलता नहीं अभी तक। नहीं मिला? पुलिस को बताया आपने? हाँ, थोड़ा बात कर देना, मुझे को लोग को पता पड़ा दे। मिलता नहीं है। मन को शक रखिए, अब देखिए इस तरफ। मिलता नहीं, हमने सब ढूंढ लिया। वहीं शवगृह से एक ऐसी कहानी निकलकर सामने आई है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। खबरों के मुताबिक 35 साल के रॉबिन इस हादसे के बाद बेहोश हो गए थे। उन्हें मृत मानकर शवों के साथ स्कूल के एक कमरे में छोड़ दिया गया था। इस कमरे में जब बचाव कर्मी दाखिल हुए तो उनमें से एक का पैर पकड़कर अपने हाथों से दबाते हुए रॉबिन ने कहारते हुए कहा, मैं जिंदा हूँ, मरा नहीं हूँ, पानी पिला दो प्लीज। बचाव कर्मियों ने तुरंत युवक को पानी पिलाया और सीधे अस्पताल लेकर गए। शख्स की पहचान रॉबिन के रूप में हुई है, जो पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना का निवासी है। रॉबिन का मेदिनीपुरी मेडिकल कॉलेज में इलाज चल रहा है। इस हादसे में उन्होंने अपने दोनों पैर गंवा दिए हैं। वे अपने गांव के 7 अन्य लोगों के साथ कोरोमंडल एक्सप्रेस में सवार थे और ये सभी रोजगार की तलाश में हावड़ा से आंध्र प्रदेश जा रहे थे। रॉबिन के 6 अन्य दोस्तों के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल सकी है। वो अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। इस हादसे ने ऐसा तांडव मचाया कि 275 लोगों को निगल गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हादसे के 5 दिन बाद भी 101 शवों की पहचान नहीं हो पाई है। आलम यह है कि कई लोग अपने रिश्तेदारों की तलाश में डीएनए का सहारा ले रहे हैं। इनमें 205 लोगों की पहचान हो चुकी है, जबकि शेष की तलाश अभी होना बाकी है। हादसे में 1000 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। यह हादसा कई परिवारों को जिंदगी भर के लिए जख्म दे गया है। लोग अपने रिश्तेदार की तलाश में भटक रहे हैं। इस दर्दनाक हादसे में किसी का पूरा परिवार तबाह हो गया तो किसी के सर से माता पिता का साया उठ गया है। कई मासूम अनाथ हो गए हैं। हादसे में कुछ ऐसे भी हैं जो बुरी तरह घायल हैं, जिनका इलाज अभी भी जारी है।